ला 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 ऊ। अरे यह क्या है, क्या पड़ा है? ये तो छोटे छोटे चिड़िया के बच्चे हैं। ये यहाँ पर क्या कर रहे हैं? यहाँ ये बिल्कुल भी सुरक्षित नहीं है। मैं इनको घर ले जाती हूँ। माँ ये देखो चिड़िया के बच्चे। पर बेटा तुम इसे कैसे पालोगी बच्चों? दीदी माँ ठीक कह रही है। नहीं भैया, मैं इसे को पालूंगी। अब मैं इस बच्चों को दूध पिला देती हूँ। ये बच्चे कितने प्यारे और सुंदर हैं। मैं भी अपनी बहन के साथ हूँ। मैं उन बच्चों के लिए एक सुंदर सा लकड़ी का घर बना देता। तुम इन बच्चों को पाल रही हो, क्या ये वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे? हाँ माँ, यह जरूर करेंगे। दीदी चलो इसे बाहर लगा देते हैं। उड़ जाओ दीदी, आप वह इसमें आ जाएंगे। लाइक प्लीज, फॉलो प्लीज।